नेगी जी, आपके लिए कॉल है। प्लीज कॉल को रिसीव कर लीजिए। आपका फोन की घंटी बार बार बज रहा है। योर फोन इज रिंगिंग, प्लीज पिक अप द कॉल। आपको चाहने वाले किसी ने तहे दिल से याद किया है। कृपया आप जहां कहीं भी हो जल्द से जल्द फोन उठा लीजिए। मैं तहे दिल से रिक्वेस्ट कर रहा हूं आपसे। नेगी जी, प्लीज पिक अप द कॉल।